Little did I know that he was telling a lie. Little did I know that he was telling a lie. मुझे जरा सा भी अंदाजा नहीं था वह झूठ बोल रहा था। मुझे जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि वह झूठ बोल रहा था। लिटिल डिड आई नो, मुझे जरा सा अंदाजा नहीं था कि वह झूठ बोल रहा था। दैट ही वाज टेलिंग अ लाई। आई एम स्कैर्ड टू गेट मैरिड नाउ। आई एम स्कैर्ड टू गेट मैरिड नाउ। अब मुझे शादी करने से डर लगता है। अब मुझे शादी करने से डर लगता है। आई एम स्कैर्ड टू गेट मैरिड नाउ। यू मेड मी ए लिविंग कॉप्स। यू मेड मी ए लिविंग कॉप्स। तुमने मुझे जिंदा लाश बना दिया। तुमने मुझे जिंदा लाश बना दिया। यू मेड मी ए लिविंग कॉप्स। नाउ आई डोंट फील लाइक डूइंग एनीथिंग। नाउ आई डोंट फील लाइक डूइंग एनीथिंग। अब मुझे कुछ भी करने का मन नहीं करता। अब मेरा कुछ भी करने का मन नहीं करता है। नाउ आई डोंट फील लाइक डूइंग एनीथिंग। योर मेमोरीज ऑलवेज हॉन्ट मी। योर मेमोरीज ऑलवेज हॉन्ट मी। तुम्हारी यादें मुझे हमेशा परेशान करती हैं। तुम्हारी यादें, योर मेमोरीज, हमेशा ऑलवेज परेशान करती हैं। हॉन्ट मी। व्हाई डू यू टॉर्मेंट मी? व्हाई डू यू टॉर्मेंट मी? तुम मुझे क्यों तड़पाते हो? तुम मुझे तड़पाते क्यों, परेशान क्यों करते हो, सताते क्यों? व्हाई डू यू टॉर्मेंट मी? Your face is etched in my face. Your face is etched in my eyes. Your face is etched in my eyes. तुम्हारा चेहरा मेरी नजरों में गहराई से बस गया है, समा गया है। तुम्हारा चेहरा मेरी नजरों में समा गया है। Your face is etched in my eyes. Is a piece of cake for me. Is a piece of cake for me. मेरे लिए बेहद आसान काम है। ये काम मेरे लिए बेहद आसान है। Is a piece of cake for me. Dancing is peacocking. Dancing is a piece of cake for me. नाचना मेरे लिए बहुत आसान काम है। नाचना मेरे लिए बहुत आसान है। Dancing is a piece of cake for me. Driving a car is a piece of cake for me. ड्राइविंग ए कार इज ए पीस ऑफ केक फॉर मी। कार चलाना मेरे लिए बेहद आसान काम है। कार चलाना मेरे लिए बेहद आसान काम है। ड्राइविंग ए कार इज ए पीस ऑफ केक फॉर मी। लैक ऑफ पेशेंस कैन लीड टू मिस्टेक्स। लैक ऑफ पेशेंस कैन लीड टू मिस्टेक्स। धैर्य की कमी से गलतियां हो सकती हैं। धैर्य की कमी से गलतियां हो सकती हैं। लैक ऑफ पेशेंस कैन लीड टू मिस्टेक्स। पेशेंस इज ए की टू सक्सेस। पेशेंस इज ए की टू सक्सेस। धैर्य सफलता की चाबी है। धैर्य सफलता की चाबी है, कुंजी है। पेशेंस की टू सक्सेस। आई एम रियली प्राउड ऑफ व्हाट आई अचीव्ड। आई एम रियली प्राउड ऑफ व्हाट आई अचीव्ड। मैंने वास्तव में जो हासिल किया है उस पर गर्व महसूस करता हूँ। मैं वास्तव में जो हासिल किया है उस पर गर्व महसूस करता हूँ। आई एम रियली प्राउड ऑफ व्हाट आई अचीव्ड। The rain has ceased off. The rain has ceased off. बारिश रुक गई है। बरसात थम गई है। The rain has ceased off. She plays upon his innocence. She plays upon his innocence. वह उसकी मासूमियत का फायदा उठाती है। वह उसकी मासूमियत का जम के फायदा उठाती है। She plays upon his innocence. It seems like it was yesterday. It seems like it was yesterday. ऐसा लगता है जैसे कल की बात हो। ऐसे लगता है जैसे कल की बात हो। It seems like it was yesterday. Leave behind your past. लीव एंड योर पाथ। अपने अतीत को पीछे छोड़ दो। अपने अतीत को त्याग दो। लीव बिहाइंड योर पाथ इज सच ए ड्रैग। वो सच ए ड्रैग, वो इतना बोझिल है। एवरीथिंग इज हंकी डोरी। एवरीथिंग हंकी डोरी। सब कुछ बढ़िया चल रहा है। सब कुछ बढ़िया चल रहा है। एवरीथिंग इज हंकी डोरी। इट इज इजियर सेड देन डन। इट इज इजियर सेड देन डन। कहना आसान है, करना मुश्किल है। कहना आसान, करना मुश्किल। इट इज इजियर सेड देन डन। ही हैज हिज ओन वेस्टेड इंटरेस्ट। ही हैज हिज ओन वेस्टेड। उसके अपने निजी स्वार्थ हैं। उसका अपना निजी हित है। ही हैज हिज ओन वेस्टेड इंटरेस्ट। आई कांट स्टे फ्रॉम यू।
आई कांट स्टे अवे फ्रॉम यू, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। आई कांट स्टे अवे फ्रॉम यू, यू शुड स्टे अवे फ्रॉम हर, यू शुड स्टे अवे फ्रॉम हर, आपको उससे दूर रहना चाहिए, आपको उससे दूर रहना चाहिए। यू शुड स्टे अवे फ्रॉम हर। व्हाट इज शी टू यू, व्हाट इज शी टू यू, वो तुम्हारी क्या लगती है, वो तुम्हारी क्या लगती है। व्हाट इज शी टू यू, व्हाट आर यू टू हर, व्हाट आर यू टू हर, तुम उसके क्या लगते हो, तुम उसके क्या लगते हो। व्हाट आर यू टू हर, डू वन थिंग, यू डोंट गो देयर, डू वन थिंग डोंट गो देयर, एक काम करो, तुम वहां मत जाओ, एक काम करो, डू वन थिंग, तुम वहां मत जाओ, यू डोंट गो देयर, डू वन थिंग, ये काम करो, यू लर्न इंग्लिश, तुम अंग्रेजी सीखो, डू वन थिंग, ये काम करो, यू लर्न इंग्लिश, तुम अंग्रेजी सीखो। द एक्साइटमेंट इज किकिंग इन, द एक्साइटमेंट इज किकिंग इन, जोर से चढ़ने लगा है, जोर से चढ़ने लगा है। द एक्साइटमेंट इज किकिंग इन, आउट ऑफ योर लीग, आउटर लीग, तो वो तुम्हारी औकात से बाहर है, वो तुम्हारे बूते से बाहर है। आउट ऑफ योर लीग, हियर यू गो, शोइंग योर ट्रू कलर। अच्छा, अब अपना असली रंग दिखा रहे हो ना तुम, अच्छा, अब असली रंग दिखा रहे हो तुम। हियर यू गो, शोइंग योर ट्रू कलर। आई एम रनिंग थिन ऑन माई पेशेंस, आप रनिंग थिन ऑन माई पेशेंस, मेरे सब्र का बांध टूटने वाला है, मेरे सब्र का बांध टूटने वाला है। आई एम रनिंग थिन ऑन माई पेशेंस, क्वाइट सिंपल, सीधी सी बात है। यू वांट, शी वांट कम हियर, वो यहाँ नहीं आने वाली। क्वाइट सिंपल, सीधी सी बात है। शी वांट कम हियर, वो यहाँ नहीं आने वाली। क्वाइट सिंपल, सीधी सी बात है। वी वांट डू दिस वर्क, हम ये काम नहीं करेंगे। क्वाइट सिंपल, सीधी सी बात है। वी वांट डू दिस वर्क, हम ये काम नहीं करेंगे। क्वाइट सिंपल, सीधी सी बात है। ही वॉन्ट स्टे हियर, वो यहाँ नहीं रहेगा। इट्स क्वाइट सिंपल, ही वॉन्ट स्टे हियर, सीधी सी बात है, वो यहाँ नहीं रहेगा। आई एम ओके विदाउट दैट, आई एम ओके विदाउट दैट, मुझे इसकी कोई आपत्ति नहीं है, मुझे इसमें कोई एतराज नहीं है। आई एम ओके विदाउट हर। द वर्ल्ड विल बी माई आस्टर, द विल बी माई आस्टर, दुनिया मेरी मुट्ठी में होगी, दुनिया मेरी मुट्ठी में होगी। द वर्ल्ड विल बी माई आस्टर, he visits his hometown once in a blue moon, he visits his hometown once in a blue moon, वो अपने गांव कभी कभार ही जाता है, वो अपने गांव कभी कभार जाता है। he visits his hometown once in a blue moon, to pay through the nose, टू पे द नो, टू पे थ्रू हिज नॉट, बहुत ज्यादा कीमत चुकाना। ही पेड थ्रू हिज नॉट फॉर दैट सेकंड हैंड कार, ही पेड थ्रू हिज नॉट फॉर दैट सेकंड हैंड कार, उसने पुरानी कार के लिए बहुत ज्यादा पैसे चुकाए, उसने पुरानी कार के लिए बहुत ज्यादा पैसे दिए, या पुरानी कार खरीदने में बुरी तरह लुट गया। ही पेड थ्रू हिज नॉट, वो लुट गया फॉर सेकंड हैंड कार, पुरानी कार के लिए। टू प्ले ड्रग एंड ड्रग्स, टू प्ले ड्रग, बेवकूफी से पैसा धन को बर्बाद करना, पानी की तरह से बहाना, संसाधनों की बर्बादी करना। ये प्ले ड्रग्स एंड ड्रग्स विद हिज इनहेरिटेंस, ये प्ले ड्रग्स एंड ड्रग्स विद, उसने अपनी विरासत के साथ के पैसों की उड़ाई कर दी, उनको पानी की तरह उड़ा दिया, बहा दिया। डोंट मेक लेम्स, झूठे बहाने मत बनाओ, बेकार बहानों से बचो। Don't make lame excuses for not doing your homework. Don't make झूठे बहाने मत बनाओ for not doing it. अपना गृह होमवर्क न करने के लिए बेकार बहाने मत बनाओ। Don't make lame excuses for not doing your homework. Let the cat out the bag. Let the cat out the bag. राज खोलना, to disclose secret. He let the cat out the bag about the surprise party. He let the cat out of the bag about the surprise party. उसने सरप्राइज पार्टी में सारे राज खोल दिए, उसने सरप्राइज पार्टी के सीक्रेट को एक्सपोज कर दिया, उसका भंडाफोड़ कर दिया। लाई, लेट द स्लीपिंग डॉग लाई, बीती बातों को कुरिदो मत, गड़े मुर्दे मत उखाड़ो। डोंट फ्लो द डेड हॉर्स,
डोंट मेंशन द आर्गुमेंट अगेन, उस बहस को फिर से जिक्र मत करो। जस्ट लेट द स्लीपिंग डॉग लाई, बस उस प्राणी मुमले को वहीं छोड़ दो। डोंट मेंशन द आर्गुमेंट अगेन, उस बहस का फिर से जिक्र मत करो। जस्ट लेट द स्लीपिंग डॉग लाई, बस उस पुराने मामले को वहीं छोड़ दो, वहीं चाक दो। अंडर द वेदर, अच्छा महसूस न करना, अस्वस्थ महसूस करना। आई वॉन्ट कम टू ऑफिस टुडे, आज मैं ऑफिस नहीं आऊंगा। आई एम फीलिंग अंडर द वेदर, मैं थोड़ा बीमार अस्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। आई वॉन्ट कम टू ऑफिस टुडे, आज मैं ऑफिस नहीं आऊंगा। आई एम फीलिंग अंडर द वेदर, मैं थोड़ा बीमार महसूस कर रहा हूँ। अब ब्लेसिंग डिस्गाइज, छिपा हुआ सौभाग्य, छिपा हुआ वरदान, ए ब्लेसिंग डिस्गाइज। लूजिंग दैट जॉब वाज ए ब्लेसिंग डिस्गाइज, नौकरी छूटना उसके लिए बहुत जय वरदान था। बिकॉज इट मेड मी फाइंड ए बेटर जॉब, क्योंकि ये मुझे इससे बेहतर नौकरी मिल गई। नौकरी खोना मेरे लिए छिपा वरदान था, क्योंकि मुझे इससे अच्छी नौकरी प्राप्त हो गई। हिट द नेल ऑन द हेड, सटीक बात करना, टू द पॉइंट बात करना। हिट द नेल ऑन द हेड, सटीक बात करना। यू हिट द नेल ऑन द हेड when you said communication is key to success. You hit the nail on the head when you said communication is key to success. जब तुमने कहा कि सफलता कुंजी संचार है, तो तुमने बिल्कुल सही बात कही। जब तुमने कहा कि सफलता कुंजी संचार है, तो तुमने बिल्कुल सही बात की। To add fuel to the fire, आग में घी डालना, भड़काना, provoke, instigate. His comment only added fuel to the fire during the argument. His comment only added fuel to the fire during the argument. उसकी बातों ने झगड़े में, विवाद में, आग में घी डालने का काम किया, अर्थात उसकी बातों ने विवाद को और भड़काने का काम किया। Put all your eggs in one basket. Put all your eggs in one basket. सारी उम्मीदें निवेश एक जगह करना। अगर कोई चीज नाकाम हो जाए, तो सब कुछ खो जाने का खतरा रहता हो। रवि इन्वेस्टेड ऑल इज सेविंग इनटू वन स्टार्टअप। रवि ने एक सारी पूंजी स्टार्टअप में लगा दी। आई टोल्ड हिम नॉट टू पुट ऑल इज इन वन बास्केट। मैंने उसको कहा कि एक टोकरी में सारे अंडे मत रखो, अर्थात इतना बड़ा जोखिम मत उठाओ। आई एम नॉट रॉकेट साइंस, इट्स नॉट रॉकेट साइंस, ये कोई मुश्किल काम नहीं है, ये कोई दिमागी झंझट नहीं है। इट इज नॉट ए रॉकेट साइंस, ये कोई मुश्किल काम नहीं है या दिमागी झंझट नहीं है। डोंट वरी अबाउट फिक्सिंग द बल्ब, बल्ब को ठीक करने की चिंता मत करो। इट्स नॉट रॉकेट साइंस, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, अर्थात बेहद आसान काम है। डोंट वरी अबाउट फिक्सिंग द बल्ब, बल्ब ठीक करने की चिंता मत करो। इट इज नॉट रॉकेट साइंस, ये बहुत आसान काम है। डॉग इन द मैंजर, डॉग इन द मैंजर, वेरी सेल्फिश, मतलबी आदमी। He doesn't use the old car, but doesn't let anyone drive it. वो ना तो खुद पुराने जो है कार का यूज करता है, ना किसी को करने देता है। He's just being a dog in the manger, वो एक नंबर का स्वार्थी मतलबी आदमी है। He doesn't use the old car, वो अपनी कार पुरानी कार का उपयोग भी नहीं करता, और not anyone use, ना किसी को करने देता है। He's just being a dog in the manger, वो तो एक नंबर का स्वार्थी मतलबी है। cut a sorry figure, to cut a sorry, then स्थिति बनना, pathetic condition, miserable condition. When Gandhiji appeared in the first case, जब गांधी जी पहली बार अदालत पेश हुए, he cut a sorry figure in the court, तो उन्होंने अदालत में बहुत असहाय, दयनीय, प्रभावहीन प्रदर्शन किया। जब गांधी जी पहली बार अदालत की पेशी में आए, तो अदालत में वो बहुत असहाय, प्रभावहीन लगे। When Gandhiji appeared in his first case, he cut a sorry figure in the court. Sword of Damocles, गंभीर खतरा, लटकती तलवार। The aggressive policy of China is a sword of Damocles hanging over India. The aggressive policy of China, चीन की आक्रामक नीति, ये स्वॉर्ड डेमोकल, लटकती तलवार है, हैंगिंग ओवर इंडिया, यानी चीन की आक्रामक नीति भारत पर लटकती तलवार की समान। I pull in a China shop,
अबुल यानी ऐसा व्यक्ति जो किसी नाजुक संवेदन स्थिति में बहुत लापरवाही या विनाशकारी से बेतकल्लुफ़ी से पेश आता है। ही इज लाइक ए बुल इन चाइना शॉप व्हेन ही इज अपसेट। जब वो गुस्से में होता है तो वो चाइना शॉप में सांड की तरह व्यवहार करता है। ब्रेकिंग थिंग्स, शाउटिंग विदाउट थिंकिंग, चीजें तोड़ता है बिना सोच समझे, चिल्लाता है। टू कास्ट स्लर, टू कहते हैं ना, बदनामी करना, आरोप लगाना जिससे विपक्षी की प्रतिष्ठा को धूमिल कर सके, उसे नुकसान पहुंचाया जाए। He cast a slur on her character without any proof. He cast a slur on her character without proof. उसने बिना किसी सबूत के उसके चरित्र पर बदनामी का आरोप लगाया, उसके चरित्र को उछालने का प्रयास किया। ट्वेंटी स्मोक, निष्क्रिय हो जाना, विफल हो जाना, बिना परिणाम के कोई समाप्त हो जाए। All their effort to win the match ended in smoke. उनके मैच जीतने के सारे प्रयास विफल हो गए, बिना परिणाम के समाप्त हो गए। टू फैन द फ्लेम, आग में घी डालना। टू फैन द फ्लेम, आग में घी डालना यानी प्रोवोक करना, इंस्टिगेट करना। He made the student worse by trying to fan the flame argument. He made the student worse, उसने स्थिति बिगाड़ दी। By trying to fan the flames argument, उसने बहस को और भड़का के स्थिति को खराब कर दिया। उसने बहस को भड़का के स्थिति खराब कर दी। He made the student worse by trying to fan the flame argument. फेयर एंड स्क्वायर, फेयर एंड स्क्वायर ईमानदारी से, साफ सुथरे ढंग से, पूरी तरह से सही। He won the game fair and square. He won the game fair and square. उसने ईमानदारी से पूरी मैच से जेल को जीता। She got the promotion fair and square because of hard work. She got the promotion fair and square because hard work. उसने मेहनत कर पूरी ईमानदारी से जो है पदोन्नति अर्जित की, प्राप्त की। She got the promotion fair and square without because of hard work. उसने मेहनत के बूते पूरी ईमानदारी से पदोन्नति प्राप्त